टीम करके 70 लाख रुपए डोनेट कर रहे हैं ये असम को। मैं 5 लाख इसने भी दिए हैं, 10 लाख मैंने भी दिए हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंटली हमारी पूरी चार्ट ने मिलजुला के 50 लाख से ऊपर जो है कंट्रीब्यूट करा है। एंड आई जस्ट होप कि असम जो है वहाँ पे सारी जो दिक्कतें जो अभी चल रही हैं वो जल्दी जल्दी ठीक हो जाए।